दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। जवाहरलाल नेहरू अस्पताल के आपातकालीन वार्ड के सामने कचरे में लगी आग, जिससे फैली अफरा तफरी। जवाहरलाल नेहरू अस्पताल के आपातकालीन विभाग के सामने उद्यान में एकत्र कचरे में अचानक आग लगने से अफरा तफरी का माहौल बन गया। कल सुबह हुई इस घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे अग्निशमन वाहन ने सुलगती आग पर काबू पा लिया। कचरे में लगी आग के कारण अस्पताल के बाहर धुआं हो गया। कचरे से उठे थे कारण अस्पताल के कारण आसपास के वातावरण में भी प्रदूषण हो गया, जिसे कुछ लोग अचानक खांसने लगे। कुछ ही देर बाद आग पर काबू पा लिया गया। इस घटना ने अस्पताल की सफाई व्यवस्था पर सवालिया निशान लगा दिया। अजमेर के केंद्रीय बस स्टेशन के बाहर खड़ी वैन में लगी आग, वहीं सूचना पर पहुंची दमकल विभाग की टीम। अजमेर के केंद्रीय बस स्टेशन के बाहर खड़ी वैन में लगी आग, वहीं सूचना पर पहुंची दमकल विभाग की टीम एवं पुलिस लाइन थाना पुलिस दमकल विभाग ने पाया आग पर काबू। हालांकि कोई जनहानि नहीं हुई। और क्या हुआ है? सर, हमें पुलिस कंट्रोल रूम से सूचना मिली कि बस स्टैंड के सामने वैन में आग लगी है। सूचना मिलते ही हम तुरंत मौके पे पूछे। मौके पे जांच करने में पता चला कि वैन के अंदर कोई कपड़ा था, उसमें आग लगी थी, उसे बुझा दी। क्या गैस किट लगा हुआ था? वैन में गैस किट था, लेकिन गैस किट में आग नहीं लगी थी, कपड़े में आग लगी थी। क्या मानते हो कि बड़ा हादसा हो सकता था? अगर नहीं सर, इसमें कपड़े में लगी थी। अगर पूरी वैन में जल जाती तो फिर बड़ा हादसा होने का अंदेशा था। ठीक। आपका नाम? फायरमैन महावीर। जी सर, क्या सूचना मिली थी? थाने से जरिए टेलीफोन सूचना मिली कि बस स्टैंड पे कोई वैन में आग लग गई, जिससे मौके पे पहुंचे। फायर ब्रिगेड आगे आ गई थी और आग बुझा रही थी। और कोई ये RJ01 CA 3507 वैन है जिसमें आग लग गई। आग का कारण का पता नहीं चला है। क्या मानते हो कोई बड़ा हादसा हो जाता अगर गैस किट भी था? हाँ, गैस किट वगैरह था, अप्रूव्ड है गैस किट तो इसमें। सर, सवारी बैठी थी गैस? नहीं, खाली थी, कोई जनहानि नहीं हुई इसमें। किस कारण वैन में आग लगी? नहीं, कारण का भी पता नहीं चला, जांच जारी किसकी है गाड़ी? गाड़ी प्रदीप आसवानी है कोई। जी ठीक है। आपका नाम बताइए। मेरा नाम राम सिंह है, थाना सिविल लाइन। अजमेर के केंद्रीय बस स्टेशन के बाहर खड़ी वैन में लगी आग, वहीं सूचना पर पहुंची दमकल विभाग की टीम। आगाज 27 फरवरी को किया गया था। इसी क्रम में रविवार को मयूर स्टेडियम में इंटरमीडिया क्रिकेट मैच खेला गया, जिसमें मीडिया 11 और नवज्योति के बीच खिताबी मुकाबला हुआ। मीडिया 11 ने पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित ओवर में 85 रन का लक्ष्य नवज्योति ज्योति इंटरमीडिएट क्रिकेट प्रीमियर लीग में मैन ऑफ द टूर्नामेंट दीपक गोस्वामी रहे। वहीं अच्छे बल्लेबाज का खिताब सुधीर रावत को दिया गया, तो वहीं अच्छे गेंदबाज का खिताब अशोक भाटी ने अपने नाम दर्ज करवाया। आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के तौर पर अजमेर जिला पुलिस अधीक्षक विकास शर्मा और नवज्योति के दीनबंधु चौधरी ने शिरकत की, तो वहीं दाता न्यूज ग्रुप के चेयरमैन हर्षराज सिंह शेखावत से का मौका मिला। बहुत ही अच्छा आयोजन था। इसके लिए सभी आयोजकों को मैं बहुत साधुवाद देता हूं। इस तरह का एक अपने प्रोफेशन से हटकर इस तरह का एक खेल कूद को बढ़ावा देने का जो कहना चाहिए पत्रकारों ने एक बीड़ा उठाया है, वो सच में सराहनीय है। और उसमें सभी लोगों का बहुत अच्छा सहयोग रहा। मयूर स्कूल के ग्राउंड पे बहुत अच्छा मैच रहा। नवज्योति ने बहुत अच्छा खेला, साथ ही मीडिया 11 ने भी काफ़ी अच्छा डिफेंड किया। आखिर तक मैच चला, तो बहुत अच्छा आनंद आया मैच को देखकर। इस तरह के आयोजन आगे भी होते रहने चाहिए और दाता न्यूज़ हमेशा इसका एक भाग बना रहेगा। और खेल को बढ़ावा देने के लिए हम अजमेर में इस तरह के आयोजन जितने ज़्यादा कर सकें उतना बेहतर होगा। थाना क्षेत्र में ऑनलाइन ठगी का मामला सामने आया, पुलिस कर रही है मामले की जांच। सिविल लाइन थाना पुलिस ने ऑनलाइन ठगी का मामला दर्ज किया है। थाना पुलिस के मुताबिक कायड़ रोड निवासी
प्रवीण ने शिकायत दर्ज करवाई कि उसके बैंक खाते में से 31,000 मुकदमा दर्ज हुआ है, किस तरह की ठगी है और किसने मुकदमा दर्ज कराया? ये प्रवीण कुमार है, सरस्वती नगर कायड़ रोड का रहने वाला है। इसने कल एक मुकदमा दर्ज करवाया है ऑनलाइन ठगी का। इसका MDS यूनिवर्सिटी में जो बैंक है SBI, इसमें खाता है, उसमें से इसके 4 बार में पैसे कट चुके हैं। एक खाता है इनका यहाँ SBI मेन ब्रांच में, उसमें से भी एक ट्रांजैक्शन इनका हो चुका है। तो ये क्या है कि कल जब बैंक गए और इन्होंने पासबुक में एंट्री कराई, तो उस एंट्री में इन्होंने देखा कि मेरे खाते से ये ट्रांजैक्शन इतना कैसे हुआ, तो इन्होंने तो ट्रांजैक्शन किया ही नहीं था। तो इस पर इसको पता चला कि इस तरीके से मेरे साथ धोखाधड़ी हो चुकी है और इसकी इन्होंने फिर मुकदमा दर्ज कराया, जिसमें तफ्तीश जारी है। कितने पैसे निकले हैं? और ये 5 ट्रांजैक्शन हुए हैं जो 31,500 रुपये के धोखाधड़ी हो चुकी है इनके कारण साथ। बताया किस कारण उनके पैसे कटे? नहीं, ऐसा इन्होंने कुछ नहीं बताया है। इन्होंने बताया कि ना तो मैंने OTP दिया है, हो सकता है कोई लिंक विंक आया हो और उसने ओपन किया हो, लेकिन ऐसा कुछ अभी सामने आया नहीं है। अनुसंधान से ये चीज़ सामने आई। ठीक है, आपका नाम और पद? फारूक मोहम्मद, हेड कांस्टेबल, थाना सिविल। संत ने भीषण गर्मी में 20,000 किलोमीटर की पैदल यात्रा करना ही मुश्किल था, लेकिन साबित कर दिया। चिलचिलाती धूप, तपती धरती और 20,000 किलोमीटर का पैदल रास्ता आम इंसान के लिए भले ही मुश्किल साबित हो सकता है, पर साधना और तपस्या में जुटे किसी संत के लिए महज ये एक संकल्प के सिद्ध होता नजर आ रहा है। श्री रामकृष्ण परमहंस के अनुयायी संत ब्रह्मचारी नर्मदानंद महाराज देश के युवाओं को नशे से दूर रहने और पर्यावरण संरक्षण, राष्ट्र देवो भव के विचार के प्रसार के उद्देश्य से 20,000 किलोमीटर की पैदल यात्रा कर रहे हैं। नर्मदानंद महाराज अपनी यात्रा के पड़ाव में तीर्थ नगरी पुष्कर पहुंचे, जहां उन्होंने 27वें शक्तिपीठ पुरोहिता और जगत पिता ब्रह्मा मंदिर में दर्शन किए। नर्मदानंद महाराज ने बताया कि वे 52 शक्तिपीठ और 12 ज्योतिर्लिंग की यात्रा पैदल कर रहे हैं, जो लगभग 20,000 किलोमीटर का रास्ता है। इस दौरान वह अपने हर पड़ाव पर युवाओं को और राष्ट्र के प्रति समर्पण और नशा मुक्ति का संकल्प दिलाते हैं। आज के दौर में जहां पर्यावरण प्रदूषण के हानिकारक प्रभाव महसूस किया जा रहा है, ऐसे में हर दिन पड़ाव में आने वाले कस्बे या शहर में रोज एक पेड़ लगवाकर क्षेत्रवासियों को उसके संरक्षण का संकल्प दिलवाया जा रहा है। ब्रह्मचारी नर्मदानंद महाराज ने पुष्कर में 2 दिन प्रवास किया। इस दौरान कस्बे आप ही तो शायद मैंने ब्रह्मा जी का मंदिर में गया था। ब्रह्मा जी का मंदिर में ब्रह्मा जी का पूजा अर्चना करके हम लोग आके नीचे उतना बैठा था। आपने देखा होगा कितना जनता इकट्ठा हो गया था। सारे दिल्ली का था, दिल्ली का। मैंने पूछा कहाँ से आए? दिल्ली से आए। बोला हम तो आशीर्वाद देंगे, आशीर्वाद देंगे, सारे बोले। तो मैं पूछा भाई क्या तकलीफ है? बहुत तकलीफ। क्या तकलीफ? तकलीफ बताया। बहुत उधार हो गया, बहुत लोन हो गया, बहुत ब्याज आया गया। तो मैं उनको पूछा भाई पूजा पाठ क्या करते? कुछ करते नहीं। और उनको बोला हनुमान चालीसा पाठ करो। 3 मिनट का हनुमान चालीसा, 3 से 4 मिनट लगता है, जो शंकर भोजन कर दिया। कम से कम ये दिल्ली से ब्रह्मा जी के पास आए हैं, ये भी बहुत बड़ा बात है। तो जनता को, आम मनुष्य में, संसार में शांति का अभाव के कारण ये नहीं है कि आपका साथ कोई गड़बड़ हुआ। कारण यह है आप आपके जीवन को संतुलित भाव से चला नहीं रहे। आपको पैसा कमाना है, धन करना है, आपको एक घर तो चाहिए, ये तो बात सही है। आपको एक गाड़ी भी चाहिए, ये बात सही है। आपको बच्चे को स्कूल में पढ़ाना भी है, आपका पत्नी का साल में एक जेवर भी होना चाहिए, पिता माता पैसे का होना चाहिए। इसके लिए उतना पैसे नहीं जरूरत पड़ता है जिसमें आपको उधार हो जाए।
हाँ? तो आपके उधार क्यों होता है? तो आपके अंदर पैसे कमाने का, धन इकट्ठा करने का जो आकांक्षा है, ये कभी खत्म नहीं। आपने एक घर बनाया, उसके बाद आपने कहीं इन्वेस्ट किया, मोटर पर इन्वेस्ट करने अपना पैसा नहीं, आपने उधार लेके इन्वेस्ट किया। आप 2% ब्याज में पैसा लिया, 4% में आपका पैसा निकाल वापस मिलेगा। तो ये जो लालच है, ये लालच में आप फंसते हैं। फंसने के बाद आप जिनको पैसा दिया है, मैंने बहुत देखा, 2% में 4% उसको मिल रहा है, और वो जिसको बोला 4% दूंगा, वो पैसा दबा दिया, खत्म कर दिया, रोक लिया। अभी क्या होगा आपका? आप बैंक से पैसा लिया, वो तो आपको छोड़ेगा नहीं, तो आप परेशान में आ जाओगे। तो पहली बात है, आपकी जो संसार में जो प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम का एक ही कारण है, आप जरूरत से ज्यादा कामना वासना आपके अंदर है। आपके पास उतना ही कामना वासना होना चाहिए जितना आपको जरूरत है। मेरा पास एक झोला है, उसमें उतना ही सामान है जो हमको हर रोज जरूरत पड़ता है, उसके ऊपर एक भी ज्यादा सामान नहीं है। ई रिक्शा चालक विद्युत पोल से टकरा कर घायल हो गया। इस घटना से रिक्शा भी तहस नहस हो गया। मौके पर पहुंची पुलिस। नशे में धुत ई रिक्शा चालक विद्युत पोल से टकराकर घायल हो गया। इस घटना में ई रिक्शा की तहस नहस हो गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल ई रिक्शा चालक को अस्पताल पहुंचाया, जहां उसका उपचार जारी है। पुलिस के मुताबिक घटना ऋषि घाटी की है, यहां एक व्यक्ति के लहूलुहान होकर सड़क पर पड़े होने की सूचना मिली थी। खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को सब्सक्राइब व शेयर करें।